क्या आपका भी किचन नॉर्थ ईस्ट में है और आप चिंता कर रहे हैं कि अब क्या करें? नॉर्थ ईस्ट का किचन क्यों अलाउड नहीं है? क्योंकि वो वाटर एलिमेंट है और वहां पे फायर आने पे वो प्रॉब्लम देता है। बेसिकली प्रॉब्लम क्या देता है? डिसीजन मेकिंग प्रॉब्लम बहुत ज्यादा होती है। आपको डिसाइड करने में प्रॉब्लम आती है कि क्या करें क्या ना करें। नॉर्थ ईस्ट का किचन मेजर मेजर हेल्थ चैलेंजेस देता है और ये ट्रीटेबल नहीं है। इसीलिए इसको हटाना पड़ता है या आपको कहीं अपने किचन को शिफ्ट करना पड़ता है।